الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى اللہ تعالیٰ نے معراج کا واقعہ سبحان لفظ سے شروع کیا. اللہ ہر عیب سے پاک ہے, تو ہم بھی جب بھی ایسا واقعہ پیش آئے, عجیب واقعہ, اہم واقعہ, تو سبحان اللہ کہنا تھا. کاروبار میں جائیں, دکان پہ جائیں تو ماشاء اللہ, باغ میں جائیں تو ماشاء اللہ, آئندہ کا کوئی کام کرنا ہو تو انشاء اللہ, کل میں یہ کروں گا انشاء اللہ ضرور کہوں. تو اللہ کے ذکر کے ساتھ ہی زندگی گزرنی چاہیے, دل بھی پاک صاف رہتا ہے, زبان بھی پاک رہتی ہے, ذکر کے اثرات ہوتے ہیں. سبحان الذی اسرا بعبدہ, کوئی نقصان ہو جائے, انا للہ, یہ پڑھ لو. بارک اللہ, جزاک اللہ, تھینک یو کی بجائے جزاک اللہ. اللہ کا نام لیتے رہے, کسی نہ کسی بہانے اللہ کا نام لیتے رہے. کیا حال ہے؟ الحمدللہ, بہت اچھا. اللہ کا نام, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا. تو رات بھی بڑی قیمتی ہے, رات کو بھی ضائع نہیں کرنا. دن بھی قیمتی ہیں, راتیں اس سے بھی زیادہ قیمتی ہیں. اللہ نے اہم کام جو رات کو کیے, شب قدر بھی, یہ بھی رات ہے, شب برات بھی رات ہے, شب معراج بھی رات کو ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ, عجیب معجزہ, یہ رات کو ہوا. تو رات کو قرآن پاک میں بھی رات کو عبادت کی بہت ہی تاکید ہے. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, اللہ نے اپنے بندوں کی, عباد الرحمن کی تعریف کی, رات گزارتے ہیں سجدوں میں اور قیام میں. اللہ کی مخلوق نباتات ہمیشہ کھڑی ہے, کھڑی کر ہو کے عبادت کر رہی ہے, درخت, فصلیں, یہ قیام میں ہیں, یہ اللہ کی تسبیح کر رہے. من شیء الا یسبح بحمد, سارے تسبیح میں لگے ہوئے. جانور وہ رکوع میں ہیں, اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں. حشرات الارض, کیڑے مکوڑے سجدے میں ہیں, اللہ کی تعریف کر رہے ہیں. جمادات, پتھر وغیرہ, یہ قعود کی حالت میں, بیٹھنے کی حالت میں, یہ اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں. تو ساری کائنات اللہ کی تسبیح میں لگی ہوئی ہے, ہم بھی اللہ کی ہر حال میں ہی تسبیح کریں. ہم اشرف المخلوقات ہیں, تو ہم قیام میں بھی کریں, رکوع میں بھی کریں, سجدے میں بھی کریں, قعود میں بھی کریں. یہ ہے انسان, اشرف پھر بنتا ہے اللہ کو یاد کرتے ہوئے ہر حال میں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, یہ عقل مند لوگ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا معراج میں فرشتے, کوئی قیام میں ہے, کوئی رکوع میں ہے, کوئی سجدے میں ہے, کوئی قعدے میں ہے. تو اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو, آپ نے ان کو عبادت کرتے ہوئے دیکھا. آپ کی امت کو اللہ نے ایسا تحفہ دے دیا جس میں قیام بھی ہے, رکوع بھی ہے, سجدہ بھی ہے, قعدہ بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حبیب کو یہ تحفہ دے دیا, آپ کی امت کو یہ عجیب تحفہ دے دیا, نماز, اور اس میں قرآن پاک کی تلاوت قرآت اس سے اور بڑھ کر. اور کسی کو ایسی نماز نہیں ملی, نہ کسی نبی کو, نہ کسی فرشتے کو, نہ اور کسی مخلوق کو. انسان اشرف المخلوقات ہے, اس کو سب سے اعلیٰ عبادت کا طریقہ اللہ نے بتلایا. انسان چار چیزوں کا بنا ہوا ہے, آگ, پانی, مٹی, ہوا.
इसलिए चार ही हालत हैं इसकी, क़याम, क़ुऊद, रुकू, सुजूद। ये चार हालत इंसान में पांच हवासे खमसा पांच हैं, ये गफलत का सामान है। अल्लाह ने इसके बदले में इंसान को पांच नमाजें, मुसलमान को पांच नमाजें दे दी कि कहीं गाफिल ना हो जाए। तो दिन को भी गाफिल नहीं होना, रात को भी गाफिल नहीं होना। अल्लाह के नेक बंदे तजाफा जुनूबहुम अनिल मज़ाजिअ यदउ, रात को इनके पहलू ख्वाबगाहों से, बिस्तरों से अलग रहते। अल्लाह ने तारीफ की, وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا يَا أَيُّهَا الْمُزَّمِّلُ قُمِ اللَّيْلَ إِلَّا قَلِيلًا نِصْفَهُ أَوْ انْقُصْ مِنْهُ قَلِيلًا أَوْ زِدْ عَلَيْهِ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا تو راتوں کو بھی قیمتی بنانا۔ اللہ نے رات پہلے ذکر کی، خلق اللیل والنہار، رات کو پہلے ذکر کیا دن کو بعد میں۔ तो रात के कुछ हिस्से में अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मेराज कराया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखा बैतुल मामूर में, उसके साथ टेक लगाए हुए बैठे थे। तो बैतुल्लाह के साथ भी टेक लगा के बैठ सकते, इससे उलमा ने ये मसला लिखा। बैतुल्लाह की तरफ पुश्त भी करना जायज़, कब्र के साथ भी टेक लगा सकते क्योंकि कब्र का दर्जा बैतुल्लाह से नहीं बढ़ा हुआ, तो कब्र की तरफ पुष्ट भी कर सकते। इसमें जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब पहले आसमान पे गए तो पूछा कौन, फरिश्तों ने जो हफजा हिफाजत वाले फरिश्ते थे, पूछा कौन, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यह नहीं कहा मैं, कहा जिब्राइल। तो जब भी कोई दरवाजे पे जाए, अंदर से कोई पूछे कौन, तो अपना नाम ले, ये नहीं मैं। आप सल्लम नाराज हुए, एक शख्स आया आपके दरवाजे पे, आपने पूछा कौन, कहा मैं क्या होता? नाम बताओ। तो वादे करके फ़ोन पर भी और वैसे भी जब भी कोई पूछे तो अपना नाम बताओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके साथ कौन है, बताया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इससे यह भी पता चला आसमानों के भी दरवाजे हैं, आसमान भी हैं उनके दरवाजे भी हैं। जो इनकार करते हैं तो जो चीज़ें नज़र नहीं आती उनका इनकार नहीं किया जा सकता, सारी चीज़ें आदमी को नज़र नहीं आ सकती। इस मेराज से यह भी पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबे और मकाम को कोई नहीं पहुंच सकता मखलूक में। अल्लाह ने आपका जिक्र बुलंद किया, वरफ़अना लका ज़िक्रक, तो सबसे ऊंचा करके दिखा भी दिया, आपका जिक्र भी बुलंद किया और मलाइका में, हूरों में, फरिश्तों में, मलाए आला वालों में, अर्श वालों में, कुर्सी वालों में, ये सार आप सल्लम का चर्चा हो जाए, वाकई आपका पता चल जाए। वह रफान अल्लाह का जिक्र, आपके बराबर कोई नहीं है। लौला खलकतुल लौला कलमा खलकतुल अफलाक, अगर आप ना होते हम इन अफलाक को, ये इन चीज़ों को पैदा ना करते, ना आसमानों को, ना अर्श को, ना कुर्सी को, ना किसी चीज़ को, ये सारे अफलाक हैं। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सारे दिखला दिए, आपकी वजह से ये पैदा किया, तो जिसकी वजह से पैदा किया उसको दिखाने भी ज़रूरी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन हैं, तो सारे आलम आपको दिखा दिए, जिस इस जहान की आप रहमत हैं, तो ये सारे आपका दर्द। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने अपना आप भी दिखा दिया, इससे बढ़कर और क्या शरफ हो सकता।
मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे गए, दरख्वास्त की, रब्बी अरीनी, ऐ अल्लाह ऐ मेरे रब मुझे अपना आप दिखा दे, रब्बी अरीनी अंजुर इलैक, दरख्वास्त की। قال لن تراني, तू मुझे नहीं देख सकता, और कोई देख सकते, ये इससे ये मतलब नहीं सारे नहीं देख सकते, आप सल्लम देख सकते, ये आप सल्लम के लिए हमने रखा। इस मूसा अलैहिस्सलाम ने दो दफ़ा अल्लाह से हम कलामी की, आप सल्लम ने दो दफ़ा अल्लाह की ज़ियारत की इन आँखों से, जागते हुए ज़ियारत की। وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى, दोबारा फिर वापस आए, फिर दोबारा फिर अल्लाह की ज़ियारत की, वापस आके फिर दोबारा ज़ियारत की। ये आप सल्लम का शरफ है। अगर कोई ज़ियारत अल्लाह की ना कर सकता तो मूसा अलैहिस्सलाम दरख्वास्त ही ना करते, नबी कोई हराम सवाल नहीं कर सकता, जो नाजायज़ सवाल नबी नहीं कर सकता। अगर मूसा अलैहिस्सलाम ने यह सवाल किया, इसका मतलब ये हराम नहीं है ये सवाल करना, और ये अल्लाह को देखना ये मुमकिन है। मुमकिन का सवाल करता है नबी, हराम का सवाल नबी की शान के लायक नहीं है। तो अल्लाह ने भी फरमाया قال لن تراني ولكن انظر الى الجبل, ये पहाड़ की तरफ देखो, فإن استقر مكانه فسوف تراني, अगर ये इस पर मैं तजल्ली डालूँगा, अगर ये ठहर गया अपनी जगह पे तो فسوف تراني, फिर तू देख लेगा, فسوف بأنقريب तू देख ले। अल्लाह ने भी ये नहीं कहा नहीं देख सकता, तू देख ही नहीं सकता, अल्लाह ने कहा तू फिर तू देख सकेगा। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। नबी में बहुत ताकत होती है, पहाड़ तो बर्दाश्त नहीं कर सका, मूसा अलैहिस्सलाम ने बेहोश हो गए, लेकिन रेजा रेजा नहीं हुई। ये नबी में इतनी ताकत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नबियों के सरदार अव्वल भी हैं आखिर भी हैं, सबसे ज़्यादा आपका दर्जा, तो आपको अल्लाह ने, आप खुद नहीं देख सकते, अल्लाह ने दिखाया, अल्लाह ने अपनी ज़ियारत की, खुद नहीं, मेराज खुद भी नहीं जा सकते। बात कहते हैं किसी बशर का, आम बशर का ये मेराज करना, आसमानों से ऊपर जाना, जान जिब्रील अलैहिस्सलाम भी ना जाए, ला मकान में पहुंचना, ये तो महाल है। हाँ वाकई महाल है, हम भी मानते हैं किसी बशर का इतनी बुलंदियों पे पहुंचना महाल है, लेकिन सुभान अल्लज़ी असरा बिहि, अल्लाह जिसको ले जाए खुद नहीं जा सकता, यही तो मौजज़ा है। मौजज़ा इसे तो कहते हैं जो आदमी के बस में ना हो वो हो जाए, अल्लाह करा दे, यही तो मौजज़ा है, ये नबूवत की दलील है। हम कहते हैं हमारी खाक जो है दोबारा जिंदा नहीं हो सकती, दोबारा हमें शक्ल नहीं मिल सकती, अल्लाह कहता है जिसने पहले पैदा किया वो दोबारा भी पैदा किया। फसुबहान अल्लज़ी बियदिही मलकूत कुल्ली शै व इलैही तुरजऊन, यहाँ भी सुबहान अल्लाह कहा अल्लाह ने, अल्लाह ऐब से पाक है, तुम्हारे यहाँ मुश्किल है, तुम तो पहली दफ़ा भी नहीं पैदा कर सकते, हम पहली दफ़ा भी पैदा करते हैं दोबारा भी पैदा करते हैं। वल्लज़ी यब्दाउल खल्क़ा थुम्मा युईदु, पहले भी वही पैदा करता है दोबारा भी वही पैदा करता है। ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बगैर बाप के पैदा करके दिखा दिया, आदम अलैहिस्सलाम को कुन कह के मट्टी से पैदा कर दिया, हव्वा अलैहिस्सलाम को पसली से पैदा कर दिया। तो अल्लाह हर तरह की अल्लाह ने पैदाइश दिखा दी, अल्लाह कुदरत वाले हैं। अल्लाह ने आप सल्लम को अपनी ज़ियारत कर, तो मेराज सारे ही मानते हैं, सारे मुसलमान मानते हैं, अल्लाह ने इस जिस्म समेत इन सारे
और रूह से जिस्म और रूह के साथ अल्लाह ने आपको मेराज कराया। सिर्फ अबू जहल नहीं मानता, काफिर नहीं मानते, या कादियान का दहकान नहीं मानता। ये क्यों नहीं मानता? अगर ये मेराज मान लेगा तो ईसा अलैहिस्सलाम का ऊपर जाना भी मान लेगा। अगर ईसा अलैहिस्सलाम का ऊपर जाना मान लिया तो उनका उतरना भी मानना पड़ेगा। जाना मुश्किल है, आना आसान। आदम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने आसमान से उतारा, कोई मुश्किल नहीं अल्लाह के लिए, जन्नत से उतारा। तो हम मानते हैं, हम कादियानियों की तरह, अबू जहल की तरह, हम अल्लाह की कुदरत को मानते, सारे सहाबा मानते जिस्म समेत। अगर जिस्म के साथ मेराज नहीं था तो ख्वाब में तो सारे देख सकते हैं, बैतुल मुकद्दस भी देख सकते हैं, अल्लाह को भी देख सकते हैं। इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह ने 100 दफ़ा अल्लाह की ज़ियारत की ख्वाब। ख्वाब की बात नहीं है, ख्वाब में भी आपको मेराजें हुई 34 दफ़ा। लेकिन ये वाक़या जो है ये जिस्म समेत है, इसलिए अल्लाह ने इसका एहतमाम से जिक्र किया। अल्लाह में इसको मानने की तौफीक। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलाम अला रसूलिना, रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना फिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार। अल्लाहुम्मा अग़फिर लना वलिल्मुमिनीन वलमुमिनात वलमुस्लिमीन वलमुस्लिमात। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका ईमानन कामिलन वयक़ीनन सादिक़न ورزقا واسعا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار صلى الله عليه وسلم